हेलो एवरीवन मु लीना वेलकम करुच्ची मो यूट्यूब चैनल लीनास ब्लॉग को। आज देखंतु मो पे सरप्राइज मते गिफ्ट मिली ट्राइपॉड। बहुत भलो क्वालिटी रो ट्राइपॉड मते गिफ्ट मिली। आपण मानक आज अनबॉक्सिंग सहित पूरा देखाउची ता केमती हेची। आपण देखंतु मु प्रथमे खोलिली अमेज़न ही आसी ऑनलाइन ऑर्डर कराइतला। ये देखंतु ट्राइपॉड बहुत ही भलो क्वालिटी रो अछि, बहुत ही हैंडी अछि। आपण देखंतु बहुत छोटोटे मु भी बुझी पाउनी फंक्शन केमिति खोलिला पर जणा पड़िबो। बहुत ही सुंदर ब्लैक कलर मॉडल भी बहुत ही बढ़िया 1000 नीची। देखंतु जना भी पड़ुनी कौन पटे कौन करा किंतु बहुत ही सुंदर अच्छी। आपण 360 डिग्री तार रोटेशन करके एटा हे परिबो। बहुत इजी भी अच्छी। देखंतु ए लास्ट खोली के जस्ट थोई देबे आ ऊपर को भी जाई परिबो। बहुत हाइट भी हे परिबो। एटा तार 360 डिग्री मूवेबल टा तार गोटे वाईफाई कंट्रोलर भी रही। आपण जेते दूर रहिले भी ताको आपण शूट करि परिबे। तार से गोटे स्विच अछि जो स्विच टा करले आपण ए देखंतु केते हाइट रे मोबाइल टे लागि छी। फोटो भी होची। फोटो भी बढ़िया उठुची, वीडियो भी बहुत भलो। आपण सेठी हाथ न देकी भी ता वाईफाई कंट्रोलर रे भी देकी ना आपण करि परिबे। थैंक यू फॉर गिफ्ट। वीडियो जदि आपण मन को भल लगी ताले प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक शेयर एंड कमेंट करंतु। थैंक यू, थैंक्स फॉर वाचिंग।